हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे अगर आपके भी साउंड में आवाज़ नहीं आ रही है या बहुत कम आवाज़ आ रही है, जैसे आपको सुनाई भी नहीं दे रहा है, तो चलिए मैं आज आपको बताता हूँ इसको प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। आपका कोई भी मोबाइल हो सकता है, रेडमी, वीवो, ओप्पो, वीवो, रियलमी, कुछ भी, तो आप उसमें सेम सेटिंग करोगे तो आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी और आपको वॉइस क्लियरली सुनाई देंगी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, चलिए मैं सबसे पहले बताता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के साउंड को एक बार आपको क्या करना है, एक बार आपको पिन डाल के एक बार क्लियर करना है। उससे ठीक नहीं होता है तब आपको ये सेटिंग करनी है, क्योंकि कुछ प्रॉब्लम होती है जो कि मैं आपको बताता हूँ, इधर उधर हो जाती है सेटिंग्स, तो तब भी होता है। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स में आ जाना है। अब आपके मोबाइल के सेटिंग्स में आने के बाद आप कुछ मोबाइल में अलग सेटिंग होती है और कुछ मोबाइल में अलग सेटिंग होती है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ, ये मेरा रियलमी का डिवाइस, आप रेडमी में भी मैं आपको बताता हूँ यही सेटिंग्स आती है, सब में यही सेटिंग्स आती है, आपको फॉलो करना है। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, यहाँ देखो एक सर्च बार मिलेंगे, सर्च बार पर जाके आपको लिखना है, देखो यह क्लियर, देखो जैसे आप ये क्लियर लिखोगे तो ये क्लियर आपको देखने के लिए मिलेगा, रीसेट फोन का ऑप्शन, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो एक ऑप्शन मिलेगा आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स का, इस पर क्लिक करके आपको अपने मोबाइल का पासवर्ड देख के आपको एक बार अपने सेटिंग को रीसेट करना होगा, तब भी आपकी ये प्रॉब्लम फिक्स हो सकती है। क्योंकि साउंड क्या होता है, अपने मोबाइल के सेटिंग से ही प्रॉब्लम आती है, तो इसे इससे भी फिक्स कर सकते हैं। देन इसके बाद मैं बताता हूँ, अगर आपके पास रेडमी का फ़ोन है या अदर कोई भी फ़ोन है, जैसे आपका कोई और फ़ोन है, उसमें भी आता है ये ऑप्शन, जैसे आपको दिखाता हूँ क्लियर साउंड, इस तरीके से एक ऑप्शन आपको सर्च करना है। ये आपको ओनली रेडमी के ऑप्शन में दिया जाता है मोबाइल में, तो आप उससे सर्च करके आप उसको क्लियर साउंड कर सकते हो। उसमें एक बीप आती है जब की आवाज़, जो आपके पूरे साउंड को क्लियर कर लेती है। आपको एक बार नीचे एकदम को स्क्रॉल करना है, उसके बाद आपको अबाउट डिवाइस में जाना है और एक ऑप्शन मिलेगा आपको, देखो वर्जन का, वर्जन पे क्लिक करके आपको बिल्ड नंबर पे 5 से 6 बार क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके इसमें एक डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। तो डेवलपर ऑप्शन को लिए आपको क्या करना होगा, एडिशनल सेटिंग्स में जाके एक ऑप्शन मिलता है आपको, देखो नीचे डेवलपर ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये ऑप्शन इस तरीके से ऑन होगा, तो इसको ऑन कर देना इस तरीके से, और एकदम नीचे स्क्रॉल करना है, मीडिया वाला ऑप्शन आता है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ मीडिया वाला ऑप्शन है। आपको पहले तो इसको ऑन करना होगा, जैसे मैंने आपको बताया उस तरीके से। उसके बाद नीचे एक मीडिया वाला ऑप्शन आएगा, इसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा, देखो मीडिया ट्रांसकोडिंग सिस्टम, तो इसको आपको क्या करना है, इस तरीके से सेटिंग्स रहने देना है, ज़्यादा इसको इनेबल नहीं है आपको, जो मैंने 2 इनेबल बताया यही करना है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिसेबल USB ऑडियो रूटिंग, तो इसको आपको इस तरीके से ऑफ कर देना है, इसको ऑन नहीं रखना है। चलिए इतना कर दिया आपने। उसके बाद आपको इसे बैक कर लेना है यहाँ से। चलिए बैक करने के बाद अब आपको क्या करना है, एक ऐप्स वाला ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करना है इस तरीके से। उसके बाद आपको देखो सबसे पहले ऊपर 3 डॉट पे क्लिक करके शो सिस्टम पे क्लिक करना है, थोड़ी देर वेट करना है, तो आपके सेटिंग की जितनी भी सिम है वो सब शो हो जाएंगी। चलिए यहाँ से शो सिस्टम पे मैंने क्लिक कर दिया इस तरीके से, तो देख सकते हो आपको भी क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ सर्च करना है साउंड, क्या सर्च करना है आपको, साउंड, देखो इस तरीके से साउंड, तो ये आपको देखो आपके मोबाइल में साउंड आ सकता है, या आपको या ऑडियो भी सर्च कर सकते हो। तो जैसे आप यहाँ सर्च करोगे तो यार देखो आपके इसमें इस तरीके से बताएगा, तो आपको एंड्रॉइड ऑटो जनरेट पे क्लिक करके इसको आपको फोर्स स्टॉप मार देना इस तरीके से। जैसे आप अगर आपके इसमें ये नहीं शो होता है तो कोई दिक्कत नहीं है, अब ये आपको नहीं भी हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद बैक करना है। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो इस तरीके से आपको बताएगा। तो पहला ऑप्शन इसमें दिया जाता है आपको, देख सकते हो साउंड मोड का, साउंड मोड को आपको क्लिक करके वाइब्रेट पे आपको क्लिक करना है, तो वाइब्रेट पे क्लिक कर सकते हो, या आपको रिंग पे क्लिक करना है। अगर आपको क्लियरली साउंड एकदम इसमें आना है तो आपको यहाँ रिंगिंग पे क्लिक करके आपको मीडिया का भी फुल वॉल्यूम बढ़ा देना है और आपको रिंग टोन का भी फुल। उसके बाद आपको नोटिफिकेशन का भी फुल वॉल्यूम बढ़ाना है। उसके बाद आपको अलार्म का भी आपको फुल, इसको चारों भी रखना है। आपको एक को भी ऐसा नीचे नहीं रखना है, अगर आप इसको नीचे रखोगे तो आपको वॉइस सुनाई नहीं देगा और आपका आवाज़ कम दिखाई देगा। चारों का ऑप्शन ऑन करना है। उसके बाद आपको नोटिफिकेशन ये सब रन देना है। उसके बाद आपको रियल साउंड टेक्नोलॉजी पे क्लिक करके आपको देखो इस तरीके से बताएगा, तो ये मेरा म्यूजिक पे सिलेक्ट है, आपको स्मार्ट पे सिलेक्ट कर देना है और बस यहाँ से हटा देना है। उसके बाद मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको ऐसे वॉल्यूम बटन फंक्शन इसको इस पर रहने देना है। डिफ़ॉल्ट डिवाइस पे इसको आपको यूज़ पेरिफेरल डिवाइस पे क्लिक करना है, ऑटो सिलेक्ट पे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपको इस तरीके से करना है। उसके बाद मोर सेटिंग्स में मैंने आपको बता दिया क्या करना है, इस तरीके से कर दिया आपने। उसके बाद आपको इसको बैक करना है और आपको अब एक बार क्या करना है, ऊपर से अपने मोबाइल के शटर्स को हटा के एक ऑप्शन मिल रहा होगा, देख सकते हो यहाँ क्लियरली, देखो ये आपको बता रहा है, देखो डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन आता है आपको, देखो मैं दिखाता हूँ, ये देखो याला डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन पर अगर आपका इस तरीके से ऑन रहता है तो आपको ऐसे साउंड नहीं सुनाई देगा, क्योंकि इसमें क्या होता है आपको डिस्टर्ब करने के लिए आपको यहाँ से पूरा साउंड कंप्लीटली ऑफ कर दिया जाता है। तो इसको ऑफ कर देना इस तरीके से। और अगर आपका ब्लूटूथ डिवाइस इस तरीके से किसी का कनेक्ट है तो इसको भी आपको ऑफ करना होगा, क्योंकि ये किसी ब्लूटूथ डिवाइस में कनेक्ट हो जाता है फिर आवाज़ नहीं आती है। तो इस तरीके से इसको ऑफ कर देना है। उसके बाद आपको एक बार इसे हटा देना है और एक बार आपको अपने मोबाइल को क्या करना है, रिस्टार्ट कर देना है इस तरीके से। एक बार आपको पावर बटन को ऑन रखना है कब तक भी, और उसके बाद आपको रिस्टार्ट कर दोगे तो यहाँ से आपका जो भी है वो प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया जाएगा। या एक बार आपको देना है रिपेयरिंग, क्योंकि काफ़ी दिन से अपने मोबाइल चला रहे होंगे, तो एक बार उसकी सर्विसिंग कर लेनी है। एक बार उसका वॉइस भी दिखा देना है कि भाई ये इसमें वॉइस नहीं आ रही है, तो वो कुछ ना कुछ आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा। या मैंने जैसा बताया इस तरीके से करोगे तो ये इंटरनल प्रॉब्लम होती है जो कि सॉल्व हो जाती है। बाकी कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।